हाय गाइस, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। देखिए, आ गई हूँ मैं एक नई क्रंच वीडियो के साथ। ये देखिए 2 kg का सैंडस्टोन था। ये मैंने पानी में बैठ कर लिया है। ब्लैक कलर का है। इसका आज मैं क्रंच करूँगी। आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना।